क्या आप जानते हैं शेर माँ दुर्गा का वाहन कैसे बना? कैसे कहलाई माता शेरावाली। तो चलिए जानते हैं कि शेर माँ दुर्गा का वाहन कैसे बना। जैसा कि हम सभी जानते हैं, माँ दुर्गा के अनेक नाम हैं। शेर पर सवार होने के कारण माँ अम्बे को शेरावाली कहते हैं, लेकिन माँ दुर्गा को शेरावाली के नाम से पुकारने के पीछे एक कथा भी प्रचलित है। इस कथा के अनुसार भगवान शिव को अपने पति के रूप में पाने के लिए माँ पार्वती ने हजारों वर्षों तक तपस्या की थी। इस तपस्या का तेज इतना अधिक था कि माँ पार्वती का गोरा रंग सांवला पड़ गया था, लेकिन तपस्या सफल हुई और माँ पार्वती को भगवान शिव पति के रूप में प्राप्त हुए। एक बार शाम के समय माँ पार्वती और भगवान शिव साथ कैलाश पर्वत पर बैठे थे। भगवान शिव ने हास्य बोध में माता पार्वती के रंग को देख उन्हें काली कहकर पुकारा। ये शब्द माता को अच्छे नहीं लगे और वे तुरंत कैलाश पर्वत छोड़ वन में अपने गोरे रंग को फिर पाने के लिए घोर तपस्या करने बैठ गई। जब माँ पार्वती तपस्या कर रही थी, तभी एक भूखा शेर माँ को खाने के उद्देश्य से वहां पहुंचा। लेकिन वह शेर चुपचाप वहां बैठकर तपस्या कर रही माता पार्वती को देखता रहा। माता की तपस्या में सालों बीत गए और माँ पार्वती के साथ शेर वहीं बैठा रहा। जब माता पार्वती की इस तपस्या को खत्म करने वहाँ भगवान शिव पहुँचे और उन्हें फिर गोरा होने का वरदान दिया, तब माता पार्वती गंगा स्नान के लिए चली गई। स्नान के लिए गई माँ पार्वती के शरीर से एक और काले रंग की देवी वहाँ प्रकट हुई। उस काली देवी के निकलते ही माता पार्वती एक बार फिर गोरी हो गई और इस काले रंग की माता का नाम कौशिकी पड़ा। जब माँ पार्वती का रंग गोरा हुआ तो माता पार्वती को एक और नाम मिला, जिसे उनके भक्त गौरी नाम से जानते हैं। जब माता पार्वती वापस अपने स्थान पर पहुंची, तो शेर को वहीं बैठा पाया। माता पार्वती ने भगवान शिव से कहा, हे नाथ, यह शेर सालों से मुझे भोजन के रूप में ग्रहण करने के लिए इंतजार कर रहा था। मेरे पूरे तप के दौरान यह यहीं था। अपनी ही तपस्या इसने भी की है, इसी वजह से अब वरदान के रूप में इस शेर को मेरी सवारी बना दीजिए। भगवान शिव ने प्रसन्न होकर माता की बात मान ली और शेर को उनकी सवारी बना दिया। आशीर्वाद मिलने के बाद माता शेर पर सवार हो गई और तभी से उनका नाम माँ शेरावाली और दुर्गा पड़ गया। कथा पसंद आई हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय माता दी।